और जो है अभी इसका हेड भी हमने लगाना है ब्लेड। तो ये आप देख सकते हैं, इसकी आवाज़ आप सुन रहे हैं कितना बेहतरीन तरीके से ये चल रहा है, बड़ा ज़बरदस्त है इसकी स्पीड भी। तो आपने बड़ी इसी तरीके से अपने घर पे चेंज कर सकते हैं दोस्तों। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।